कोलकाता से हम भी है, हम बड़ा बाजार से, मेन कोलकाता, सेंट्रल कोलकाता से हम, सेंट्रल कोलकाता से हम। कत दिन हो छे? दाड़ाओ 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 एक टू दाड़ाओ दाड़ाओ बस बस कत दिन हो छे? 12 दिन हो गेलो, आमादेर 3 दिन। হ্যাঁ, মানে আমার তো হালত খারাপ হয়ে যাচ্ছে বাইক চালাতে। হ্যাঁ, তুমি কি টেন্টও আছে নিয়ে? টেন্ট আছে, টেন্ট লাগবে না। দাঁড়াচ্ছ না? দাঁড়াচ্ছে, মানুষজন দেখা করে দিচ্ছে। ওই যেখানে ধাবা ফাবা এখানে দাঁড়িয়ে যাচ্ছ? না, পুলিশ স্টেশনে এমনি বেশি দাঁড়াচ্ছে আর কি। ধাবায় দাঁড়িয়ে যাও, ধাবায় কিছু বলবে না, সাইকেলটা ঢুকিয়ে দেবে ওর উপরে ঘুমিয়ে পড়বে। ধাবাতে দাঁড়ালে আর সুবিধা, তোমার বাথরুম খাবার জিনিস উনিস সব পেয়ে যাবে ওখানে, অনেক কম দামে পেয়ে যাবে। আমি তো বাইকে, আমি যখন, আমি তো, আমার তো ওয়াইফ, ওয়াইফের সঙ্গে যাচ্ছি, ঠিক আছে, কিন্তু আমি যখন বন্ধুর সঙ্গে এসেছিলাম লাদাখ, সব ধাবায় দাঁড়াতাম রাত্রিবেলা, বাইক এমনি ছেড়ে দিতাম, কিছু হয় না। প্রথমবার ট্রিপ তো, ব্যাটা বুঝে উঠতে পারছে না না, যার জন্য আর কি। ধাবাতে তুমি ট্রাস্ট মানে করতে পারো, কোনো কিছু জিনিস চুরি হয় না ধাবাতে, পুরো পুরো লাগেজ লোডিং আমি গাড়িটা বাইরে ছেড়ে ঘুমিয়ে যাই ওখানে, এরকম করেছি ধাবাতে। এবার আমার যেহেতু অভিজ্ঞতা নেই আগে পরে, ঠিক আছে, যার জন্য আর কি। অনেকগুলো সামান নিয়ে যাচ্ছ, একটা ব্যাগ দুটো ব্যাগ, এত ভারী কেন করছো? প্রথমবার বলে বুঝতে পারিনি, তাহলে টানতে তো কষ্ট হচ্ছে। তো কলকাতা থেকে এক দুজন আর এসছে আমাদের কেষ্টপুরের সাইড থেকে, বাগুয়াটি সাইড থেকে, তো ওরা এত সামান নিয়ে যায়নি, একটা শুধু ব্যাগ নিয়ে এসছে। লাগে না, হ্যাঁ, আমি যেহেতু আগে পরে বেরোইনি তো বুঝতে পারিনি কতটা নিতে হবে না কি নিতে হবে। চলো, সবকিছু বেশি বেশি করে নিয়ে বেরিয়েছে, ফ্ল্যাগও লাগিয়ে রেখেছো। কতদিন লাগবে? ও তো বন্ধ হয়ে যাবে না, 10-12 নম্বর বন্ধ হয়ে যায় না? 14 তারিখ বন্ধ হবে, তো এখান থেকে তোমার এই 3-4 দিনে তো তুমি ঢুকে যাবে, ঢুকে যাওয়ার কথা। হরিদ্বার যাব, উল্টো হয়ে যাবে তো? হ্যাঁ, একটু উল্টো হবে। তা আগে কেদারনাথ করে না, তারপরে হরিদ্বার দিয়ে দিল্লি হয়ে ঘুরতে ঘুরে ঘুরে আসবে, এখান দিয়ে সোজা হালদ্বানি যাবে। হালদ্বানির পরে রানীক্ষেত, রানীক্ষেত পরে সোনপ্রয়াগ, রুদ্রপ্রয়াগ, কেন এই রাস্তাটা সোজা আছে, যখন দিল্লি থেকে ঢুকে তো হরিয়ানাটা সোজা পড়ে, বুঝলে? তাহলে আগে তাহলে কেদারনাথ ঘুরে ওই পাশ থেকে নেমে গেলাম। হ্যাঁ, তোমার খোলা থাকবে, তোমার হরিদ্বার তো খোলা থাকবে পুরো, কেদারনাথ বন্ধ হয়ে যায়, কেন রিস্ক নেবে? এত দূরে এসছো তো আগে কেদারনাথ করো না। আর মোবাইল নেই তোমার কাছে? তাহলে মোবাইলে ম্যাপ দেখছো না? ভালো করে যাও আস্তে আস্তে, এখন তো বৃষ্টি বৃষ্টি হচ্ছে না, রেনকোট তো নিয়েছ? বৃষ্টি তাও হচ্ছে না। দেখি আগে কি লিখেছো তুমি, সোলো সাইকেল ট্রিপ 6-10 থেকে স্টার্ট কিয়েও মসলন্দপুর ঘোষপুর কলকাতা ওয়েস্ট বেঙ্গল টু ব্লক শুভজিৎ, ঠিক আছে, ঠিক হ্যাঁ, ভালো করে যাইও, আসছি। হ্যাঁ, আমলোক কো ইতনা প্রবলেম হো রা বাইক সে, তো এই সাইকেল সে কিতনা প্রবলেম হোগা, ঠিক আছে, আসছি। হ্যাঁ, ভালো লাগলো, পরে যোগাযোগ করবো। হ্যাঁ হ্যাঁ, ঠিক আছে, হ্যাঁ, টাটা। কিতনা মেহনত কর রা বন্দা, ব্লগ শুভজিৎ নাম সে ইসকা ইনস্টাগ্রাম অ্যাকাউন্ট হ্যায় তো হম ফলো কর দেঙ্গে কি বহুত মেহনত কিয়ে হ্যায় আর আচ্ছা লাগা মিলকে। তো দেখ রে কিতনা মেহনত সে যা রা কেদারনাথ, আপ লোক ভি আ সকতে হো, এসা কুছ বড়া বাত নেই। আর হামলোক বাইক সে ইতনা প্রবলেম হো রা হ্যায়, লেকিন ফার্স্ট টাইম মেরা ইয়ে বাইক সে ইতনা লং রাইড হ্যায় তো ইসলিয়ে হো সকতা হ্যায় কুছ প্রবলেম হো রা হ্যায়, লেকিন হামলোক বহুত হি স্মুথ যা রা হ্যায় উসকে তুলনা মে। মেরি ওয়াইফ হ্যায় মেরে সাথ তো উসকো থোড়া সা প্রবলেম হ্যায় ইসলিয়ে থোড়া সা প্রবলেম জ্যাদা হো রা হ্যায়, নেই তো ইতনা প্রবলেম নেই হোতা হ্যায়। তো চলো আপকো মিলতে হ্যায় আগে, আর ইসকো দেখ কে ব্লগ শুভজিৎ কো দেখ কে মুঝে জোশ আ গিয়া হ্যায়, আব মাই গাড়ি টান কে আজ হি লেকে চল যাউঙ্গা জাহাঁ তক হো সকে। তো আপকো মিলতে হ্যায় আগে, তো উস বন্দে কে লিয়ে থাম্পস আপ বনতা হ্যায় না, কমেন্ট করকে বতাও কেসা লাগা ও বন্দা আপকো। দে দেনা তো কম গিয়া হ্যায় হাওয়া, কলকাতা মে দিলায়া থা লাস্ট। হ্যাঁ, কে বল রে? আগে করে পিছে করে?
अधिक नहीं होगा, कम गया होगा। हवा ले रहे भाई लोग, ये हवा पंचर नहीं है ना, तो हवा अपने आप कम जाता है, हवा कम जाता है अपने आप, तो कम है। तो हम कोलकाता से निकले थे दिलाकर 39 और 40 और, तो पंचर नहीं है ना, पंचर नहीं, थोड़ी और कम थी, ज़्यादा नहीं। अच्छा चलो। हेलो दोस्तों, आज थर्ड डे है मेरा राइड का, 21-22 23, और मैं हल्द्वानी से 150 किलोमीटर दूर हूँ, ठीक है। और मुझे आ रहा था नींद बहुत भयंकर वाला, मेरी बीबी मेरे साथ है, तो सेफ्टी के चलते मैंने 15 से 20 मिनट का ब्रेक लिया और मुंह पे ठंडा पानी मारा हूँ बहुत सारा, उसके बाद फिर निकला हूँ, ठीक है। हम लोग पहुँच चुके हैं बरेली, मतलब पहुँचने वाले हैं, ये टोल टैक्स क्रॉस करेंगे और ये भी टोल टैक्स पूरा लेफ्ट में जाके अपने क्रॉस करेंगे। खाली है सिटी पॉइंट, अरे भैया तो अब हम चलते हैं हल्द्वानी से रानीखेत, हल्द्वानी जाना है, हल्द्वानी के बाद रानीखेत का टारगेट है आपका। ये आप ये थर्ड एपिसोड देख रहे हो। सो हम आ गए हैं यूके, उत्तर प्रदेश स्टेट हाईवे अथॉरिटी एंड PNC, ठीक है। ये आपका टोल टैक्स है, उसके बाद इसको हम क्रॉस करेंगे, हम चले जाएंगे यूके में। और हम आ गए हैं यूके, उत्तराखंड, आखिरकार आ गए हम। धन्यवाद उत्तर प्रदेश वालों, धन्यवाद। टोल रोड एंड बागेश्वर, बागेश्वर भी इधर है, अल्मोड़ा, नैनीताल, हल्द्वानी, पटना नगर, पाटन नगर, सब इधर में ही है। और ऑनलाइन प्रदूषण जांच केंद्र, और इधर देखता हूँ पेट्रोल का प्राइस क्या है। वॉशरूम जाओ, पेट्रोल का प्राइस है 94.78। गाइस हम पहुँच चुके हैं यूके, यूके पहुंच चुके हैं, यूके का काम करती है, यूके आ गए इसको लेके, यूके छोड़ के मैं यूके आ गई, यूपी क्रॉस करके यूके क्रॉस किए हैं, पेट्रोल भरा है 94.78 यहाँ का पेट्रोल पंप का पेट्रोल का प्राइस है, ठीक है। और ये मेरा बाइक है, ये मैं हूँ, ये मेरी बीवी है, इसका हालत खराब है, आज ये सोमवार का दिन है और ये उपवास भी है। सोचिए मैं व्रत में भी हम लोग अपना जज्बा लगाए हुए हैं कि हम लोगों को केदारनाथ पहुंचना है, तो प्लीज़ हम लोगों को मायूस मत करिए और हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब लाइक शेयर करिए प्लीज़। सो अभी जा रहे हम हल्द्वानी, हल्द्वानी से रानीखेत तक टारगेट है, देखते हैं क्या होता है। फिजिबिलिटी अच्छा रहा तो हम रानीखेत जाएंगे और होम स्टे के भरोसे आज जाएंगे, रात में क्या होगा नहीं पता, रूम मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो वीडियो बने रहिए, वीडियो पूरा देखिएगा। अब आगे मिलते हैं आपको रास्ते में गोपुरों पे। तो ये मेरा बाइक था, देखिए ये मेरा बाइक फुल्ली लोडेड है, पूरा लाइट अच्छा है, इसका लाइट अच्छा है। सो चलिए KTM 390 एडवेंचर अपने नए बाइक से, और देख सकते हो ये नज़ारा अभी से स्टार्ट हो जाएगा। और ये है आपका यूके, उत्तराखंड, उत्तराखंड आ चुका हूँ और 370 किलोमीटर चलाया हूँ गाड़ी। कहाँ से बोलो आप लोग, लखनऊ से, और फिर उत्तराखंड में घुस चुका हूँ यूपी छोड़ के, और पेट्रोल फुल करा कर और उसके बाद निकला हूँ। और सामने देखो ये माउंटेन्स रेंज दिखने लगा, और आज का राइड अभी भी 80-90 किलोमीटर का राइड बाकी है, रात हो सकता है, चलाना पड़ेगा। और अभी टाइम हो रहा है 5:30 के करीब, और देखो धूप कितना ज़्यादा निकला हुआ है। यही अगर झारखंड है या फिर अपना कोलकाता हो तो अंधेरा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे देखो अंधेरा नहीं है। तो गाइज आप देख पा रहे हो हल्द्वानी बाईपास राइट से दिखा रहा है, और हल्द्वानी सिटी सीधा है नैनीताल, भेवाया बाईपास 47 किलोमीटर है। ए, रानीखेत कैसे जाएगा, रानीखेत तो क्या सीन था, बिना हेलमेट का इधर से जाना है और हेलमेट है तो इधर से जाना है, तो अपने सीधे ही जाएंगे। सो गाइज हम चार्जर खरीद लिए हैं, और सामने देखो अंधेरा हो रहा है,
टाइम हो गया 5:40। सो हेलो गाइस, तो हम लोग को सीधा जाना है नैनीताल, 39 किलोमीटर है, और उसके बाद है आपका रानीखेत है, अभी भी 85 किलोमीटर मैप के हिसाब से। सो गाइस, हम लोग माउंटेन रेंज में एंट्री कर रहे हैं, और यहाँ से अब हाईवे ख़त्म और रास्ता छोटा और नेशनल हाईवे छोटा हो गया। यहाँ से परफेक्ट ट्रेनिंग होता है बाइक चलाने का। सो गाइस, अभी आप लोगों को कुछ नहीं दिख रहा होगा, मेरा अभी नैनीताल से अभी 20-15 किलोमीटर दूर हूँ, और देखो कितना स्टीप चढ़ाई है। लेकिन ये जो KTM बाइक है ये परफेक्ट है एडवेंचर के लिए, माउंटेनर के लिए। ये भैया है, हम लोग का हेल्प कर रहे हैं। बाबा के पास जाना है तो रास्ते में लोगों का हेल्प मिलना चाहिए ना। बाबा हमको ट्रेन से नहीं बुला रहे थे, ट्रेन का टिकट 3 बार कैंसिल कर दिया अपने आप, फिर लास्ट में बाइक से जैसे जैसे वो जाएंगे बाबा के पास। सो गाइस, हम लोग होटल में आ गए हैं और इसका हालत ख़राब है क्योंकि रानीखेत नहीं पहुंच पाए, नैनीताल पहुंच गए हैं। गजब है, रात को गजब दिख रहा है, मतलब सोच नहीं सकता हूँ, जन्नत जैसा दिख रहा है। और महादेव जाने से पहले महादेव क्या दिखा रहे हैं हम लोग को, देखते हैं। अभी जा रहे हैं हम नीचे में, एंट्री करते हैं रूम। देखो यही छोटा सा रूम है, 800 रुपया लगा है। इसका हालत ख़राब था, जो रूम मिल रहा भाई उसी में दे दो, खत्म, तबीयत खराब हो जाती है, तो व्यू भी खत्म हो जाएगी। व्यू जिंदा रखना है इसीलिए। अब कितना कैसा लगा आज रात को पार पे उठ के? मजा आ गया, मजा आ गया। मेरा मेरे को डर से पूरा ये हुआ था कि हम कैसे पार करें, नया नया बाइक KTM मेरे हाथ में और मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रहा था। तो मिलते हैं आपको नैनीताल बाजार में, या फिर आज का वीडियो यही खत्म करते, वो वीडियो नेक्स्ट एपिसोड में आएगा। तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कर देना। उसका हालत खराब है।